जाएगा तो अरे छोड़ दो, एरिया कम हो जाएगा तो आ जाओ। अरे भाई ऑफलाइन क्लासेस भी हो गई है क्या? आज आए हैं, आज आए हैं। नमस्ते भाई, नमस्ते, क्या हाल है? कैसा चल रहा है भाई? बस मैं तो बहुत थक रहा हूँ। इसके आगे से आप कंटिन्यू कर लो सर। मैं पढ़ाऊंगा तो सारे फेल हो जाएंगे। मजाक कर रहा। और भाई कैसे हो यार आप सभी लोग? रिकॉर्डेड? हाँ भाई रिकॉर्डेड होता तो और बेटर रहता। ब्रेक चाहिए? हाँ ब्रेक ही है, ब्रेक है भाई। अभी 11वीं से पहले ब्रेक मिलेगा अच्छा खासा वाला। ऑल द बेस्ट। अरे धक्का तो ये खा ही रहे। गली गली धक्का खा करके आए हैं बच्चे हमारे यहाँ पे।